एक बगीचे में मिट्ठू नाम का तोता रहता था। उसे आम बहुत पसंद थे। एक दिन उसने सोचा कि आज सबसे बड़ा आम वही खाएगा। वह पेड़ पर गया और सबसे बड़ा आम चुना। लेकिन जैसे ही उसने चोंच मारी, आम नीचे गिरकर सीधे उसके सिर पर आ लगा। पास बैठा बंदर जोर जोर से हंसने लगा। मिट्ठू भी पहले तो नाराज हुआ, फिर खुद हंस पड़ा। उसने छोटा आम चुना और आराम से खाने लगा। सीख: लालच करने से कभी कभी मजेदार मुसीबत आ जाती है।